तो गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दुकान पे एक जार आया हुआ है, उसका ये वाला कापलर कटा हुआ है, देख रहे हैं आप पूरी तरह। आइए इसे बदल कर देखते हैं। मैंने इसमें कपलर लगा दिया है, आप देख सकते हैं। अब ये पूरी तरह सही हो गया है। अब इसको चलने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। इसका पुराना वाला कपलर ये वाला था।